रहमान ब्रिज कोटली ट्रक हादसा 3 दिन हो गए हैं और अभी तक जो है डेड बॉडी नहीं मिली। दलदल है, मल है नीचे बहुत ज़्यादा, तो गाड़ी के अंदर डेड बॉडी नहीं है। स्टीयरिंग चेक किया है उसका, जो अंदर आगे स्क्रीन उसकी ख़त्म है, आगे से मुकम्मल यानी टूटी हुई है, तो उसके अंदर कोई चीज़ नहीं है। किसे तरह ड्राइवर? जी बहुत शुक्रिया कहना चाहते थे। मैंने ये कहना कि हमने जो एरिया था वो सर्च किया है, गाड़ी को मुकम्मल चेक किया है, तो वल्लाह वालम कहीं और जगह फंसी हो, लेकिन नीचे पौधे हैं, दलदल है, मल है नीचे बहुत ज़्यादा।